हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल माय बेस्ट मेडिसिन रिव्यू में। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे एक न्यू मेडिसिन के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है, हम लोग इस चैनल में कोई ना कोई एक न्यू मेडिसिन के बारे में बात करते हैं, उसका रिव्यूज़ बताते हैं, उसका उपयोग कैसे करना है आदि। सो आज का जो वीडियो है, हम लोग सीतोपलाधी चूर्ण के बारे में डिस्कस करेंगे, इसके फ़ायदे के बारे में बताएंगे, इसको किन रोगों में लिया जाता है और इसका उपयोग किस तरह से किया जाता है, कितने दिनों तक किया जाता है। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूंगा, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्रिप्शन का बटन जरूर दबा दे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन दबाए, अगर ना अच्छा लगे तो आपके पास डिसलाइक का बटन भी है। तो शुरू करते हैं। डाबर सितोपलाधी चूर्ण, जैसे कि मेरे हाथ में देख सकते हैं, डाबर सितोपलाधी चूर्ण है और यह बहुत ही एक उपयोगी जानी मानी आयुर्वेदिक चूर्ण है। डाबर के अलावा भी और भी बहुत सारी कंपनीज़ की ये सितोपलाधी चूर्ण आती है मार्केट में, जैसे कि बैद्यनाथ हो गया, फिर आपका और भी अलग अलग कंपनीज़ के इस तरह के चूर्ण आते हैं। आप कोई भी चूर्ण ले सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट या फिर सेम उपयोग ही है, राइट। और मेरे हाथ में जैसे कि आप देख सकते हैं, डाबर की सितोपलाधी चूर्ण है। तो सितोपलाधी चूर्ण एक आयुर्वेदिक दवा है और इसका उपयोग श्वसन रोग जैसे सर्दी, खांसी, निमोनिया के इलाज के लिए किया जाता है। साथ ही यह भूख बढ़ाने और मौसमी एलर्जी से लड़ने में भी मदद करता है। इसमें पिपली, छोटी इलायची, दालचीनी आदि कोई प्रकार के प्राकृतिक तत्वों से बनाया जाता है। इसके एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों के कारण यह माइग्रेन, एनीमिया और मधुमेह के इलाज में भी मदद करता है। यह एक सुरक्षित और प्राकृतिक एंटी कफ फार्मूला माना जाता है, जो कि सभी उम्र के रोगियों के लिए उपयुक्त है। बच्चे भी इसको ले सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, डाबर, बैद्यनाथ, मुल्तानी, धूत पासेवर, कटोक्कल, ओझा समेत देश की तमाम जड़ी बूटी कंपनी इसे बनाती है और आयुर्वेदिक स्टोर पर यह आसानी से उपलब्ध है। सितोपलाधी चूर्ण के फ़ायदे की अगर बात करें, जैसे मैंने आपको बताया, सितोपलाधी चूर्ण एक आयुर्वेदिक दवा है। इसका उपयोग मुख्य रूप से खांसी और सामान्य सर्दी के लिए इलाज के लिए किया जाता है। इसके अलावा इसका उपयोग और भी रोगों के लिए किया जाता है। अगर मैं आपको बताऊं कि सर्दी और खांसी के लिए आप इसको उपयोग करें तो आपको लगभग 4 से 5 दिन में बहुत ज़्यादा राहत मिल सकती है, मिल जाएगी। आप इसको उपयोग करने के बाद आपको इसको पता चल जाएगा। जैसे कि दूसरे बीमारियों में, जैसे सितोपलाधी चूर्ण एलर्जी से ग्रस्त लोगों को इससे छुटकारा दिलाने में मदद मिलता है। एलर्जी की वजह से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी प्रभावित होती है और इसका नाक बहना, गले में खराश, आंखों में पानी आना जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। सितोपलाधी चूर्ण में एंटी हिस्टामाइन गुण होते हैं, तो इसका उपयोग एलर्जी के खिलाफ में लड़ाई में किया जाता है। सितोपलाधी चूर्ण मधुमेह के उपयोग, डायबिटीज़ में भी उपयोग है। इसका चूर्ण उपयुक्त रक्त शर्करा को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। यह शरीर के स्टार्च को अवशोषित करने में रोकता है। सितोपलाधी चूर्ण श्वसन संबंधी रोगों में बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है और आपकी रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो भी डिजीज़ेस होती है वो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। सितोपलाधी चूर्ण का उपयोग खांसी, छाती में जमाव, कफ का जमाव और अन्य श्वसन रोगों के लिए इलाज के लिए किया जाता है। यह बलगम को ढीला और बाहर निकालने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। इसकी एंटी स्ट्यूबिसिव संपत्ति केंद्रीय तंत्रिका को प्रभावित करने और खांसी को दबाने के लिए जिम्मेदार है। खांसी की गंभीरता के आधार पर इसे शहद या घी के साथ लिया जा सकता है। सितोपलाधी चूर्ण का कफ निस्कारक प्रभाव होता है और यह खांसी और कब्ज से राहत दिलाता है। सितोपलाधी चूर्ण एनीमिया में भी उपयोगी है। यह स्थिति महिलाओं में आम है, अक्सर कमजोरी की ओर ले जाती है एनीमिया। सितोपलाधी चूर्ण दालचीनी, इलायची और पाइपर लौंगम जैसी जड़ी बूटियों से संयोजित है, जो एनीमिया के इलाज में मदद करता है। अगर इसका साइड इफ़ेक्ट की बात करें, इसका साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन यह एक आयुर्वेदिक दवा है इसलिए कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। लेकिन अगर आप इसको ज़्यादा ओवरडोज लेते हैं, ज़्यादा मात्रा लेते हैं, तो आपको कुछ सलाह दी जाती है, या खाली पेट लेते हैं, जैसे खाली पेट से गैस्ट्राइटिस या आदि इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप इसको
भोजन के बाद ले तो ज़्यादा अच्छा है। भोजन के बाद खाली पेट ना ले। मधुमेह है कि रोगियों के लिए यह आप डॉक्टर की सलाह से लें, क्योंकि इसमें शर्करा युक्त चूर्ण है। और सीताफुलादी चूर्ण में अगर हम लोग बात करें इसके जो इंग्रेडिएंट्स है, इसमें क्या क्या मिला हुआ है, तो इसमें इस्तेमाल जो हर्बल जड़ी बूटियाँ है वो है चीनी, शुगर, मिश्री, वंशलोचन, राइट, और बम्बू मान्ना जिसको बोलते हैं, और पिपली, दालचीनी, हरी इलायची इसमें मिला हुआ। अब इसके खुराक की बात करें, सीतोपलादी चूर्ण की खुराक आयुर्वेदिक चिकित्सक द्वारा बताई गई मात्रा में ही लेना चाहिए अपनी। वैसे यह आयु वर्ग के हिसाब से खुराक की मात्रा अलग अलग है। जैसे सामान्य खुराक की अगर बात करें, 1 चम्मच लगभग 3 से 6 ग्राम दिन में 2 बार शहद के साथ लेना चाहिए। 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच चूर्ण आपको लेना चाहिए ठीक तरह से मिलाने के बाद। बच्चों के लिए दिन में 2 बार 500 से 1000 मिलीग्राम, और वयस्कों के लिए दिन में 2 बार 4 से 5 ग्राम आप इसको ले सकते हैं। अब इसको ऑनलाइन या ऑफलाइन भी परचेस कर सकते हैं। जैसे कि मेरे हाथ में देख सकते हैं, डाबर की सीतोपलादी चूर्ण है, और इसकी जो प्राइस है 128 रुपये है, जो 60 ग्राम की डिब्बी में है। यह इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है 12/2020 दिसंबर 20, और लगभग 2 साल बाद नवंबर 2022 तक उपयोग किया जा सकता है। तो ये था दोस्तों डाबर सीतोपलादी चूर्ण के बारे में संपूर्ण जानकारी। आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे जहाँ पर आपको सर्दी और खांसी के लिए ही बताया जाता है, लेकिन मैंने आपको इसको संपूर्ण जानकारी दिया है, इसलिए वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। मुस्कुराते